हाँ, तो आपको किस वजह से यहाँ पर क्लिनिक आए थे? आपका पीसीओडी और स्किन एलर्जी और खांसी के लिए। कब से था आपको ये प्रॉब्लम? स्किन एलर्जी आपको तो चाइल्डहुड से था और कितने साल के थे? 4-5 years के थे आप? 4-5 साल के थे आप जब से आपको स्किन एलर्जी था? अच्छा। तो then पीसीओडी कुछ 3 years से था एंड खांसी भी कुछ 3-4 years से था। आप ट्रीटमेंट कराए थे इससे पहले? हाँ, एलोपैथी मेडिसिन लिए कुछ भी कम नहीं था इसमें। तो जब आप 4-5 साल के थे स्किन एलर्जी के लिए तब से आपको एलोपैथी मेडिसिन चल रहा था? हाँ। कहाँ पर तकलीफ थी आपको? क्या हो रहा था स्किन एलर्जी में? लिप्स पे ड्राई स्किन हो रहा था और फट्स हो रहे थे। कभी कभी तो ब्लीडिंग भी होता था। तो यहाँ पर आप ट्रीटमेंट कराने के बाद से कैसा है आपको? तो ऑलमोस्ट 90% ना तो ऑलमोस्ट क्या हो गया है कुछ थोड़ा भी स्किन एलर्जी हाँ, और पीसीओडी और खांसी का कैसा? सब कुछ कम हो गया। पीसीओडी कुछ नहीं है, नॉर्मल है ना वो? हाँ, बिल्कुल नॉर्मल हो गया, रेगुलर पीरियड्स हो गए आपके। हाँ, और खांसी? खांसी भी कम है। खांसी बिल्कुल भी नहीं है ना? बिल्कुल कंप्लेन नहीं है खांसी का भी? ठीक है, शुक्रिया।